इंटरनेशनल के लिए पुल आउट हुई थी कि हमेशा लिखा रहती है 14 फरवरी। What is this? I'm a designated camerawoman or what? हम लोग 80 टावर जा सकते हैं। उसको अटेंशन चाहिए अभी व्लॉग में, इसलिए वो कह रहा है मैं आगे लीड करूंगा। मैं लीड करूंगा, आपको पीछे नहीं घूमना पड़ेगा। किधर जा रहे हैं आप? लेके जा रहे हो हमें जहाँ में जा रहे हैं हम। He's taking us somewhere today. किधर किधर किधर? इस साइड। चाय सही में। और पूछा भी आपको? अच्छा है। हाँ भटूरा ये भी तो खा रही है, इनको नहीं पूछा। इससे पूछा सिर्फ एग रोल कैसा है मैम? नॉन वेजिटेरियन इसमें ज्यादा पूछा, वेजिटेरियन को नहीं पूछ रहे। कुछ भी लॉजिक। बताओ टेस्ट बताओ। नो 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 नो, मुझे पूछा नहीं, बस मैं बता देती हूँ। वेरी नाइस। ये सिर्फ मैं ही आ रही हूँ यार, और एक इनका चम्मच आ रहा है स्क्रीन में। खाना है तो मैं अच्छी भी लगूँ, अभी मैं सिर्फ मैं ही दिख रही हूँ। तो बाद में काट लूँगी ये वाला पार्ट। कोई नहीं। नाइस, गुड बात। थोड़ा और। शायद तो मंगाया था ना हमने। हाँ, I don't mind खाने के बाद अगर हाँ 10 को साइड में रखो। प्लीज मेरा आलू पराठा दो। ज़्यादा परफेक्ट है क्या आलू पराठा? भाग लगते तो है। चल जाओ।
because my parents are pretty cool with everything. जाओ जहाँ जाना है जाओ. वो तो है घर लेकिन वो फिर भी एक चाय मांग लेते हैं ना बाहर वाले. हाँ चाय अभी मांग लेते हैं ना. मांग लेते हैं अभी. सर थैंक यू सो मच. चाय अभी मिल जाएगा. अभी होना बाद में होना. अभी दे दो सर. ठीक है थैंक यू. Wow, yours also गाइस looks so good. टेस्ट कर लो जल्दी से. नहीं इससे पहले कि मैं टूट पड़ूं. Please आप खाएं. अभी ऐसे आ सकते हैं. मैंने dual view on कर दिया. How was the food यार? It was good. It was good. Love the service. Yes. The food. Okay. लोग ताड़ हैं. तो हम कहाँ पर हैं उनको पता है. हम ऐसे नहीं है एक्चुअली. हम कहाँ पर हैं. डॉग को आगे जाएगा ये फिर से. जाओ जाओ. आओ. तो के पेछन पड़े अच्छे. हाँ जो इन्होंने बोला वही. Let's go to the base now. हमें लेके जाएगा घर. कहाँ? ऐसे चल. बेचारे.